उससे मतलब नहीं है। और एक बात मैंने हमारा सिलाप का जो तोली है वो तो पूरा 5 मीटर 900 ही होगा, केप में बैठेगा। उसका कैंटिलीवर अलग से होगा। एक वीडियो थोड़ा बना ले। नहीं अभी नहीं नहीं कहाँ है, ये नहीं लॉन्ग पाइप नहीं कहाँ तार जमे जैसे ना हमारे यहाँ में वेल्डिंग माल नहीं वेल्डिंग माल